आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी किसी भी वीडियो या फनी वीडियो के बीच में या आखिर में मीम्स वीडियो कैसे लगा सकते हैं। अगर आप भी अपनी वीडियो को मज़ेदार बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपको वीएन ऐप को डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। मैंने डाउनलोड कर रखा हुआ है। वीएन ऐप को ओपन कर लेंगे। वीएन ऐप को ओपन कर लेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे प्लस वाला ऑप्शन, यहाँ पर आप देखेंगे प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे न्यू प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। करने के बाद यहाँ से वो अपनी वीडियो को ऐड कर लेंगे। मैं ऐड कर लेता हूँ। तो ये रही मेरी वीडियो। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपनी वीडियो का साइज सिलेक्ट कर लीजिएगा। ओरिजिनल पे क्लिक करके आप अपनी वीडियो का साइज सिलेक्ट कर लेंगे। मेरा वीडियो का रेशियो हो 9:60 यूट्यूब शॉर्ट्स या रील वीडियो, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर लास्ट में आएंगे वीएन ऐप का वाटरमार्क आएगा। यहाँ पर देखिए, ये देखिए ब्लैक कलर का, ठीक है। इसको हमें डिलीट करना है। कैसे डिलीट करेंगे, डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे डिलीट कर देंगे। अब ये डिलीट हो चुका है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कैसे आप लगा सकते हैं यहाँ पर बीच में कॉमेडी मीम्स वीडियो। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर ये देखिए टाइम लाइन है। आपको जहाँ पे लगाना है वहाँ पे टाइम लाइन को लेकर जाना है। अब जैसे मुझे यहाँ पर लगाना है, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर मुझे लगाना है तो कैसे लगाएंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कैंची वाला ऑप्शन, स्प्लिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। अब ये देखिए, ये पार्ट अलग हो गया, ये पार्ट अलग हो गया, ठीक है। तो हमें यहाँ पर बीच में लेकर जाना है। यहाँ टाइम लाइन आप देख पा रहे होंगे। फिर इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये चौथा वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक कर देंगे, ठीक है दोस्तों। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेंगे। कॉमेडी मीम्स वीडियो को आप डाउनलोड करके रखना अपने गैलरी में। मैंने डाउनलोड कर रखा है, मैं उसको ले लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने ऐड करके रखा हुआ है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। आप देखिए कॉमेडी मीम्स वीडियो लग चुकी है। मैं आपको दिखा देता हूँ प्ले करके, देखिए सुनिए। ये देखिए, तो कुछ इस प्रकार से आप लगा सकते हैं। अब बात करते हैं, कहीं कहीं आप वीडियो में देखे होंगे ऊपर ऐसे कॉमेडी मीम्स वीडियो लगा रहता है, उसको आप कैसे लगा सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर अब मुझे यहाँ पर लगाना है वो कॉमेडी मीम्स वीडियो। तो ये तीसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तीसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, फोटो या वीडियो पे क्लिक करके आप अपनी कॉमेडी मीम्स वीडियो को डाउनलोड करके रखना है। मैंने डाउनलोड कर रखा हुआ है तो मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। अब मुझे ये वाली लगाना है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। मैंने थोड़ा छोटा कर देता हूँ, एडजस्ट कर देंगे। फिर यहाँ पर लेकर आकर यहाँ पर एडजस्ट कर देंगे, यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। अब मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, तो इस प्रकार से आप कॉमेडी मीम्स वीडियो को लगा सकते हो अपने वीडियो में। वीडियो पसंद आई लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। अब इस वीडियो को एक्सपोर्ट करेंगे। कैसे एक्सपोर्ट करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे शेयर वाले ऑप्शन, यहाँ पर शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप अपनी वीडियो की क्वालिटी को देख लीजिएगा अपने हिसाब से। मैं 1080 में ही रहने देता हूँ। अब यहाँ पर आप देखेंगे एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन, यहाँ पर एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस, आप देख सकते हैं ये वीडियो गैलरी में एक्सपोर्ट हो चुका हुआ है। तो कुछ इस प्रकार से आप कर सकते हैं।